क्या बना रहे हैं शंकर? आलू दम। आलू दम। ओह, इसमें क्या क्या डाला है? इसमें काली मिर्च, लौंग, जीरा, खड़ा लाल मिर्च, बाकी सारे पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, आमचूर पाउडर, दही। तो बॉम्बे में आजकल बारिश हो रही है? हाँ, तो थोड़ा थोड़ा बारिश हो रही है। ओह, हाँ, थैंक यू थैंक यू। थैंक यू, जरा यहाँ पे देखिए। थैंक यू।